दोस्तों, आपको पता है भगवान कैसे दिल में वास करते हैं? जो इंसान नेक होता है, जो सच्चा होता है, उसके दिल में भगवान का वास होता है। क्योंकि भगवान जिसके मन में छल कपट होता है, उसके दिल में कभी नहीं रह सकते। जो निश्छल व्यक्ति होता है, उसके मन में हमेशा भगवान रहते हैं। इसलिए छल मत करो, अपने मन को हमेशा साफ सुथरा रखो, अपने हृदय को पवित्र रखो, तभी तो भगवान का वास हो पाएगा। जय हजारी बाबा, जय सिया राम।